Today, I am going to discuss with you all functions, motility and secretions of stomach. But before directing the food into the stomach, definitely the functions, motility and secretion of stomach, it is basically concerned with the food. The food ko intake ke aur uske baad jo stomach mein changes occur hui. Today, we are going to discuss about these changes and secretions. But definitely food is not directly entered into the stomach. It will pass through other digestive structures before going into stomach. So we will start with the ingestion of food, in which food is ingested inside the body and the food is ingested into the mouth. When food is ingested into mouth, the two mechanisms will take place. The number one process is mastication and the second process is swallowing. The mastication is also known as chewing. In this process, the food is chewed. Definitely, जब food को mouth में take करेंगे, तो सबसे पहले हम उसको chew करेंगे, ताकि हम उसको छोटे-छोटे pieces में break down कर सके, and it will be easy for digestion. और वो easily digest हो सके, और जो remaining structures हैं, वो उसपे अपने function betterly perform कर सके. Second mechanism is swallowing. Swallowing is divided into two stages. One is the voluntary stage, and the other is the involuntary stage. Voluntary stage is that stage in which we voluntarily squish or push the food to the back of the mouth. And the involuntary stage is basically the stage which occur in pharynx. Pharynx is ek aisa passageway hai which is responsible for respiration as well as for digestion. So pharynx, agar hum food ko take kar rahe hain, to pharynx ko few seconds ke liye just act as a फूड डाइजेशन पाथवे, मतलब फायरिंग्स उसे फॉर सिर्फ डाइजेशन परफॉर्म करनी होगी उस स्टेज पर, बिकॉज फायरिंग्स एक कॉमन पाथवे है फॉर रेस्पिरेशन एंड स्वॉलिंग. तो फायरिंग्स के लिए फ्यू सेकेंड्स के लिए फायरिंग्स को ये मैंडेटरी होगा कि इट विल ओनली सर्व एज अ फंक्शन एज अ पार्ट ऑफ द डाइजेस्टिव सिस्टम. इस स्टेज को जो हम कहते हैं वो इनवॉलेंट्री स्टेज कहते हैं. इनवॉलेंट्री स्टेज वो स्टेज है जिसमें फायरिंग्स में कुछ चेंजेस या मॉडिफिकेशन अकर होंगी टू मेक श्योर दैट फूड इज डायरेक्टेड इनटू द एसोफेगस. फूड को एसोफेगस में डायरेक्ट करवाया जाए रादर देन द नेजल कैनाल. अब इस स्टेज को हम फेरेंजियल स्टेज कहते हैं. इनमें जो सबसे पहले चेंज अकर होती है वो ये है कि सॉफ्ट पैलेट मूव पुल्ड अपवर्ड. अब व्हाट विल हैपन व्हेन सॉफ्ट पैलेट मूव्ड अपवर्ड? डेफिनेटली व्हेन वी आर टेकिंग द फूड इन साइट and we are pushing the food in the downward direction, sometimes there is a chance ki food backward propel kar jaye ya food ki backward movement ho jaye. Is case mein kyunki pharynx common passageway hai for respiration and digestion, to is case mein ye ho sakta hai ki food nasal cavities mein enter ho jaye agar wo backward direct hua. Isse liye soft palate upward move karega taki wo nasal cavities ki taraf jane wale pathway ko block kar sake aur food nasal cavity mein direct na ho. सेकेंड स्टेज है पैलेटोफेरेंजियल फोल्ड्स. अब डेफिनेटली फूड डाउनवर्ड मूव कर रहा है तो फूड ने डिस्पर्स तो नहीं होना ना, इट शुड बी इन अ स्पेसिफिक पाथवे, उसका एक स्पेसिफिक पाथवे होना चाहिए. इसीलिए जो फायरिंग्स है वो फोल्ड्स क्रिएट करता है, वो ऐसे फोल्ड्स क्रिएट करता है जिसको हम कहते हैं पैलेटोफेरेंजियल फोल्ड्स. इस फोल्ड की वजह से दे विल क्रिएट अ स्लिट, एक स्लिट बन जाएगी जिसकी वजह से फूड इसी स्लिट में से पास करेगा rather than dispersing here and there. The third stage is that epiglottis swing backward. This is important. Epiglottis closes glottis so that food will directed into the esophagus. Food esophagus mein jaye, food nasal canal mein na jaye. Isi wajah se epiglottis backward uski movement hogi, is tarah se backward movement hogi ki wo glottis ko close kar sake और फूड ऑटोमेटिकली डायरेक्ट हो सके टूवर्ड्स एसोफेगस. इस मूवमेंट की वजह से फूड एसोफेगस में डायरेक्ट होगा. देन अपर एसोफेजियल स्फिंक्टर रिलैक्सेस. डेफिनेटली इफ वी कंसीडर इट हैज फायरिंग्स, फायरिंग्स का जो नेक्स्ट स्टेज है वो एसोफेगस है, क्योंकि फायरिंग्स ने अब जो है वो एज अ डाइजेस्टिव स्ट्रक्चर काम करना है, बिकॉज वो डाइजेशन में उसने अपना काम करना है, तो इट विल एक्ट एज अ डाइजेस्टिव स्ट्रक्चर. इस केस में अगर हम इसको फायरिंग्स लेते हैं तो डेफिनेटली फायरिंग्स से फूड डायरेक्ट, अगर ये एसोफेगस, इफ यू कंसीडर हियर दैट देयर इज एसोफेगस हियर, देन फूड डायरेक्टली तो फायरिंग्स से एसोफेगस में नहीं जाएगा. देयर शुड बी द डोर लाइक स्ट्रक्चर, वो एक डोर लाइक स्ट्रक्चर, उसको हम कहते हैं अपर एसोफेजियल स्फिंक्टर. ये जो अपर एसोफेजियल स्फिंक्टर है ये रिलैक्स होगा,
जब ये रिलैक्स होगा इट विल ओपन, और जब ये ओपन होगा तो डेफिनेटली फूड फायरिंग से इस एसोफेगस में आ जाएगा। फूड डायरेक्टली कभी भी एसोफेगस में नहीं आएगा, फूड के देयर विल बी द प्रॉपर कंट्रोल फोर्स। यहाँ पे फोर्स, यहाँ पर एसोफेगस स्फिंक्टर है जो कि कंट्रोल कर रहा है कि फूड फायरिंग से एसोफेगस में आए, और जब ये अपर एसोफेजियल स्फिंक्टर रिलैक्स होगा तब फूड फायरिंग से डायरेक्ट होगा टुवर्ड्स एसोफेगस। Moving towards the nervous initiation of pharyngeal stage, it means what are the nervous stimulation which are responsible for making sure of about the pharyngeal stage, and the pharyngeal stage definitely nervous control क्या है? Pharyngeal stage के ऊपर nervous control क्या है? Now we are going to discuss about it. Definitely there are many centers in brain. There are olfactory centers, there are swelling centers, there are respiratory centers, बहुत सारे centers हैं brain में which are responsible for controlling processes occurring in the body. So there is swelling center in brain which is basically activated. जब और ये कैसे activate होता है? जब food को intake करते हैं और वो pharynx की wall को touch करता है तो वहां से एक reflex action create होता है। वो रिफ्लेक्स एक्शन ट्रेवल करता है टुवर्ड्स द स्वेलिंग सेंटर ऑफ ब्रेन, और स्वेलिंग सेंटर ऑफ ब्रेन की वजह से ये फेरेंस में जितनी भी चेंजेस अकर हो रही है वो टेक प्लेस होती है। एंड फेरेंजियल स्टेज विल लास्ट फॉर अबाउट 6 सेकेंड्स, होल फेरेंजियल स्टेज विच इंक्लूड वॉलंटरी एंड इनवॉलंटरी स्टेज, होल फेरेंजियल स्टेज लास्ट फॉर अबाउट 6 सेकेंड्स। सो बेसिकली दिस इज अ रिफ्लेक्स एक्शन which is produced when food touches the wall of the pharynx, then this reflex is transmitted to the swelling center of the brain, from where reflexes again come back to the pharynx, and this pharynx will now undergo all these processes which we have discussed earlier, and pharyngeal stage will complete in 6 seconds, which include both voluntary and involuntary swelling. Pharynx से फूड इवेंचुअली एसोफेगस में एंटर हो गया थ्रू अपर एसोफेजियल स्फिंक्टर। अपर एसोफेजियल स्फिंक्टर के थ्रू अब फूड इवेंचुअली एसोफेगस में एंटर हो चुका है। नाउ व्हाट हैपेंड, अब एसोफेगस में फूड डेफिनेटली इट विल नॉट स्टॉप ओवर देयर, इट विल कंटिन्यू टू ट्रेवल, देयर विल जनरेट सम प्राइमरी पेरिस्टाल्टिक वेव्स। व्हाट आर पेरिस्टाल्टिक वेव्स? दीज आर बेसिकली द वेव मोशंस which are responsible for pushing the food, और ये wave pharynx में भी start होती है, और ये start कैसे होती है? Due to the presence of food in pharynx. अब ये wave start हो गई है, अब ये peristaltic waves continue रहेंगी esophagus में भी। ये जो peristaltic wave है ये esophagus में continue है, और इनको हम कहते हैं primary peristaltic waves. Primary peristaltic waves वो waves हैं which are basically the continuation of the peristaltic waves started in pharynx. Pharynx में जो peristaltic wave start हुई है उसकी contribution को primary peristaltic waves कहते हैं। Secondary peristaltic waves क्या है? Secondary peristaltic waves are basically the waves which are created in esophagus. और ये specifically esophagus में start नहीं होती। Basically जो reflex action pharynx में हुआ है उस reflex action की वजह से यहाँ पर again ये reflex action travel करता है towards the medulla of the brain. जब ये medulla of the brain में travel करता है वहां से message again glossopharyngeal nerve या फिर आपकी जो vagal afferent fibers हैं उसके थ्रू message वापस आएगा towards the esophagus. जब esophagus की तरफ message वापस आएगा then wave started to regenerate again, क्योंकि peristaltic wave definitely pharynx में start हुई थी, they started to weaken. अब न्यू वेव्स ओरिजिनेट होंगे, और वो जो वेव्स ओरिजिनेट होंगे हम उनको कहेंगे सेकेंडरी पेरिस्टाल्टिक वेव्स। ये सेकेंडरी पेरिस्टाल्टिक वेव्स रिफ्लेक्स एक्शन ऑफ द पायरेंट्स की वजह से ही क्रिएट हुई है, बट डेफिनेटली दे विल बी द ऑफ द सेम नेचर, कहता कि प्राइमरी पेरिस्टाल्टिक वेव वीक हो रही थी तो उनकी कंटिन्यूशन के लिए सेकेंडरी पेरिस्टाल्टिक वेव्स का क्रिएट होना जरूरी है ताकि ये वेव्स डिमिनिश ना हो और फूड प्रॉपरली जो है वो पुश्ड हो सके। अब peristaltic waves will look like this. If this is the esophagus, then they will create some kind of waves, and these waves will be responsible for when these waves buzz out, food
will move and then this will waves come inside. इस तरीके से कि जो waves pattern wave pattern create हुआ है, ये wave pattern responsible है food को propel करने के लिए in the esophagus. अब esophagus का ये upper esophageal sphincter है and this is the lower esophageal sphincter. Definitely esophagus से food directly stomach में enter नहीं होगा. There should be the gate. एक gate होना चाहिए, folding होती है जिसको हम कहते हैं lower esophageal sphincter. मसल्स की फोल्डिंग है ये लोअर एसोफेगियल स्फिंक्टर रिस्पॉन्सिबल है. जब ये रिलैक्स्ड होगा तो एसोफेगस से फूड इवेंचुअली इट विल ट्रैवल टुवर्ड्स स्टमक. अब ये फूड इवेंचुअली स्टमक की तरफ ट्रैवल करेगा क्योंकि अब लोअर एसोफेगियल स्फिंक्टर रिलैक्स हुआ और लोअर एसोफेगियल स्फिंक्टर के रिलैक्स होने से फूड एसोफेगस से स्टमक की तरफ ट्रैवल कर गया. अब स्टमक में जब फूड एंटर हो गया, सबसे पहले the processes which take place, there are three types of processes which take place when food enters the stomach. The number one process is storage. Definitely when food enters the stomach, it will not eventually or it will not quickly transfer to the next structure of the digestive system. No, it will temporarily store over there. And how is it stored? Means what is the reflex which is responsible for storing? Storing के लिए there is a reflex which is known as vagal reflex. This reflex is basically what? This is basically the reflex which is created when food enters the stomach wall. It will initiate, it will activate that wall. और इसकी वजह से signals brain stem में जाएंगे. जब ये signal brain stem में जाएंगे तो brain stem stomach की tone को free करेगा. जब tone स्टमक के रिलैक्स्ड होगी तो स्टमक जो है वो रिलैक्स्ड होगा. स्टमक रिलैक्स होगा, बल्ज आउट होगा. ठीक है, स्टमक की बल्जिंग होगी आउट वे बिकॉज ऑफ दिस रिफ्लेक्स. स्टमक की मोर बल्जिंग होगी बिकॉज स्टिमुलस क्या मिल रहा है? स्टिमुलस इज फूड. अ फूड एंटर हो रहा है, डेफिनेटली उसने अकोमोडेट होना है स्टमक में. इट विल नॉट क्विकली ट्रांसफर टू द नेक्स्ट स्ट्रक्चर. व्हाई इट इज नॉट क्विकली ट्रांसफर टू द नेक्स्ट स्ट्रक्चर, वी आर ऑल्सो गोइंग टू डिस्कस दैट पॉइंट्स. बट अब सबसे पहले फूड स्टमक में स्टोर हुआ थ्रू द वेगल रिफ्लेक्स. ये वो रिफ्लेक्स है जो इस वजह से क्रिएट होता है जब स्टमक में फूड एंटर होता है. वहां से सिग्नल्स ब्रेन स्टेम में जाते हैं. ब्रेन स्टेम ये सिग्नल वापस स्टमक को भेजेगा और स्टमक को रिलैक्स करेगा सो दैट इट्स अकोमोडेटिव स्पेस विल इंक्रीज और स्टमक ज्यादा से ज्यादा फूड को स्टोर करेगा और 0.8 से 1.2 लीटर ऑफ फूड को ये स्टोर कर लेगा. Temporary food इधर store रहेगा unless it is transferred to the next structure of digestive system. Now the food is stored in stomach through vagal reflex. The next process is mixing. This is the process in which secretions of the stomach mix with already stored food. Stomach में gastric glands हैं which are responsible for secretions. Stomach में secretions produce होती हैं. ये जो secretions stomach में produce होती हैं, these secretions will mix with the food already stored in stomach. Stomach में gastric glands हैं. These glands, if I draw these glands like this, then these glands are responsible for secretion. यहाँ पे food already stored है. ये जो glands हैं, ये secretion produce करेंगे जो कि stomach के food के साथ मिक्स्ड होगी, जो कि स्टमक में ऑलरेडी फूड स्टोर्ड है उसके साथ मिक्स होंगी और एज अ रिजल्ट ऑफ दिस इस फूड को एक स्ट्रक्चर है व्हिच इज नोन एज काइन इसमें चेंज कर देंगे. व्हेन फूड एंटर्स इनटू द माउथ इट मिक्स विद द सेक्रीशन ऑफ द माउथ एंड फॉर्म अ स्ट्रक्चर व्हिच इज बोलस. अब स्टमक के सेक्रीशन के साथ मिक्स होने के बाद ये जो फूड है इट विल ट्रांसफॉर्म इनटू काइन. ये काइन में चेंज हो जाएगा. इस मिक्सिंग के रिजल्ट में जो रिजल्टेंट फूड है उसको हम काइन कहेंगे. अब ये जो मिक्सिंग है, how this mixing will take place? There is small slow wave like motions. Peristaltic wave जिस तरह से ऐसे फिगर्स में होती है, stomach में भी there are slow wave like motion जिनको हम slow wave motions भी कहते हैं. ये slow wave motions stomach में भी continue होंगी और ये जो slow wave motions हैं eventually ये travel करेंगे through the entire stomach. अब स्टमक के थ्री पार्ट्स हैं. द नंबर वन पार्ट इज फंडस है. देन देयर इज बॉडी ऑफ द स्टमक. स्टमक की ये बॉडी है, बॉडी ऑफ द स्टमक. एंड देन देयर इज एंट्रम व्हिच इज द लास्ट पोर्शन ऑफ द स्टमक बिफोर द पाइलोरिक स्फिंक्टर. अब स्टमक में इवेंचुअली ये जो
वेव्स हैं ये क्रिएट हो चुकी हैं, विच आर स्लो वेव्स। ये स्लो वेव्स आहिस्ता आहिस्ता जो स्टमक की सेक्रेशन है उनको फूड के साथ मिक्स करेंगे। नाउ दीज वेव्स व्हेन एंटर द बॉडी और द एंट्रम दीज वेव बिकम स्ट्रॉन्ग, ये पावरफुल हो जाएंगे। The and these waves become so strong that these will mix with the slow waves and a process known as retropropulsion. अब ये जो already waves थी which are slow waves, ये mix होंगी powerful waves के साथ और ये एक process create करेंगे जिसको कहते हैं retropropulsion. Retropropulsion वो process है जो कि एक powerful wave creating process है। इसके result में stomach में बहुत पावरफुल वेव्स क्रिएट हो चुकी हैं। अब ये जो पावरफुल वेव क्रिएट हो चुकी हैं स्टमक में इस रेट्रोप्रोपल्शन की वजह से फूड जो है वो इस पाइलोरिक स्फिंक्टर तक जाएगा और एंट्रम तक रीच हो जाएगा, क्योंकि ये वेव्स बहुत स्ट्रांग है और ये जो फूड है उसको प्रोपेल कर रहा है। फूड इज थॉरली मिक्स्ड विद द सेक्रेशन ऑफ स्टमक। अब ये जो रेट्रोप्रोपल्शन का प्रोसेस है विच इज बेसिकली द कॉम्बिनेशन ऑफ वीक और स्लो वेव्स इन स्टमक विद द कॉन्स्ट्रिक्टर वेव्स। जो स्लो वेव्स हैं स्टमक में विच आर ऑलरेडी क्रिएटिंग और जो स्लोली स्लोली फूड को स्टमक की सेक्रेशन के साथ मिक्स करेंगे, ये स्लो वेव्स कंबाइन होती है कॉन्स्ट्रिक्टर वेव्स के साथ। व्हाट आर कॉन्स्ट्रिक्टर वेव्स? बेसिकली दीज आर द स्ट्रॉन्ग पेरिस्टाल्टिक वेव्स। ये जो पेरिस्टाल्टिक वेव्स बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है तो these will form the ring-like structure जिनको हम constrictor rings कहते हैं। Basically these are also the waves। ये भी waves ही हैं लेकिन ये बहुत powerful waves हैं। इतनी powerful waves हैं कि they will attain the shape just like rings। इस वजह से हम इनको कहते हैं constrictor rings। अब ये जो slow waves हैं constrictor rings के साथ wind up करके हम ये एक process create किया जिसे हम कहते हैं retropropulsion। ये वो process था जिसकी वजह से stomach जो है वो eventually pushed हो रहा था। stomach में जो इवेंचुअली फॉरवर्ड पुश हो रहा था। अब इवेंचुअली ये रिंग्स बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुकी है। इवेंचुअली इट विल रीच द एंट्रम ऑफ द स्टमक। अब एंट्रम ऑफ द स्टमक में ये वेव्स पहुंच गई हैं और एंट्रम ऑफ द स्टमक में डेफिनेटली इट इज द लास्ट पोर्शन ऑफ द स्टमक। इसके बाद यहां पर एक ओपनिंग है व्हिच इज नोन एज द पाइलोरिक स्फिंक्टर और इस ओपनिंग को हम पाइलोरिस कहते हैं और जो गेट लाइक स्ट्रक्चर यहां पे मौजूद है उसको हम पाइलोरिक स्फिंक्टर कहते हैं। अब ये जो पाइलोरिक स्फिंक्टर है ये नॉर्मली कॉन्ट्रैक्टिव स्टेज में रहता है। व्हाई? ये टॉनिकली कॉन्ट्रैक्टिव रहता है। इसकी रीजन ये है कि स्टमक का थोरली यहाँ पर मिक्स होना और स्टमक का फौरन से नेक्स्ट स्ट्रक्चर में पास आउट ना होना। अगर पाइलोरिक स्फिंक्टर रिलैक्स्ड होगा तो डेफिनेटली फूड इवेंचुअली फर्दर ट्रांसफर हो जाएगा। इस वजह से जो पाइलोरिक स्फिंक्टर है वो कॉन्स्ट्रिक्टेड ही रहता है। पाइलोरिक स्फिंक्टर के कॉन्स्ट्रिक्टेड रहने की वजह से जो फूड है वो एंट्रम में ही रहेगा। इवेंचुअली ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग वेव्स क्रिएट ना हो जाए ये स्फिंक्टर ओपन हो एंड देन फूड विल मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट स्ट्रक्चर। तो अब जब एंट्रम में फूड एंटर हो चुका है अब यहाँ पे जो वेव्स है वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुकी है। दे आर मच मोर स्ट्रॉन्गर और ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, इतनी स्ट्रॉन्ग है कि दे विल इवेंचुअली ओपन दिस पाइलोरिक स्फिंक्टर और यहाँ से जो फूड है वो नेक्स्ट स्ट्रक्चर में मूव ऑन करेगा। बट देर आर सर्टन कंडीशंस विच आर नेसेसरी और विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर नॉट ओपनिंग द पाइलोरिक स्फिंक्टर। अब फूड ने नेक्स्ट स्मॉल इंटेस्टाइन में एंटर होना है। अब फूड ने भी नेक्स्ट स्मॉल इंटेस्टाइन में एंटर होना है तो इट विल ऑल्सो डिपेंड अपॉन दैट स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन में अगर ऑलरेडी बहुत ज्यादा फूड प्रेजेंट है मीन्स अभी फूड स्मॉल इंटेस्टाइन में मौजूद है तो डेफिनेटली ये पाइलोरिक स्फिंक्टर ओपन नहीं होगा क्योंकि अभी स्मॉल इंटेस्टाइन में स्पेस नहीं है कि वो फर्दर फूड को अकोमोडेट करे या फर्दर फूड को डाइजेशन करवाए। इस वजह से ये पाइलोरिक स्फिंक्टर कॉन्ट्रैक्टेड या टॉनिकली कॉन्स्ट्रक्टेड ही रहेगा। सेकेंडली या फिर जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसमें जो फूड है वो एसिडिक है, मतलब यहाँ पर बहुत ज्यादा एसिडिक एनवायरमेंट क्रिएट हुआ है। इस एसिडिटी की वजह से भी ये पाइलोरिक स्फिंक्टर ओपन नहीं होगा और फूड एंट्रम में ही रहेगा। इवेंचुअली ऑल प्रोसेसेस इन स्मॉल इंटेस्टाइन विल क्लियर। जब सारे प्रोसेसेस एसिडिटी ऑफ द फूड लेसन हो जाएगी, मैक्सिमम डाइजेशन एब्जॉर्प्शन यहाँ पर हो जाएगी, उसके बाद यहाँ से जो स्टमक से जो फूड है वो यहाँ स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा। उससे पहले स्टमक में जितना भी फूड है वो वहीं पर आएगा अनलेस
स्मॉल इंटेस्टाइन के तमाम प्रोटोकॉल्स फुलफिल नहीं हो जाते। तो पाइलोरिक स्फिंक्टर का ओपन होगा जब स्मॉल इंटेस्टाइन के तमाम प्रोटोकॉल्स फुलफिल हो जाएंगे और इसमें इतनी कैपेबिलिटी होगी कि वो स्टमक से आने वाले फूड को अकोमोडेट कर सके और उसको रिसीव कर सके। आई एम ऑलरेडी डिस्कसिंग विद यू दैट देर आर सर्टेन फैक्टर्स इन स्मॉल इंटेस्टाइन विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर रेगुलेटिंग एम्पेटाइन ऑफ स्टमक and I have discussed with you that if the intestine is too much filled with food, definitely it will not allow that pyloric sphincter to open and to let the food enter in the small intestine. If there is too much acidity, it means the small intestine is too much acidic. यहाँ पे acidic concentration बहुत ज़्यादा है, तो इस वजह से भी pyloric sphincter open नहीं होगा. If there is any irritation present in the small intestine, it can be in any form. तो यहाँ इस वजह से भी पाइलोरिक स्फिंक्टर ओपन नहीं होगा। देन देयर इज इंक्रीज कॉलिसिस्टोकाइनिन। कॉलिसिस्टोकाइनिन इज बेसिकली द हार्मोन। इफ इट इज प्रेजेंट इन एक्सेसिव अमाउंट, इट मींस दैट देयर आर लार्ज अमाउंट ऑफ फैट्स प्रेजेंट इन स्मॉल इंटेस्टाइन जिसकी डाइजेशन अभी कंटिन्यू है, जिसकी वजह से जो पाइलोरिक स्फिंक्टर है वो ओपन नहीं होगा अनलेस कि ये एंजाइम और ये जो हार्मोन है वो उस डाइजेशन को मेक श्योर ना करे। Then there is gastroinhibitory peptide. This is also another hormone और इसका name suggest करे कि ये stomach की empathyme को inhibit करेगा, क्योंकि अभी intestine में कुछ ऐसे changes, कुछ ऐसे processes हो रहे हैं जो कि new food को support नहीं करेंगे, इस वजह से food अभी stomach में ही रहेगा, small intestine में enter नहीं होगा। Then there is increased level of secretin. This will also act as the same as GIP. This will also not allow the food to enter in the small intestine. Now there is a special process which is concerned with stomach, and this is known as hunger contraction. This mostly happen in young ages. And what is this process? This is a process that when stomach is empty for 12 to 24 hours, stomach empty hai ya fir glucose ka level bahut zyada down hai, to yahan par stomach mein kuch strong contraction waves start ho jati hai, जिसकी वजह से उनको हम हंगर कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। ये इंडिकेट इस बात को करती है कि स्टमक हैज बीन एम्प्टाइड फॉर सो मेनी टाइम, या फिर ब्लड या फिर बॉडी में ग्लूकोज का लेवल कम है। और अगर ये कॉन्ट्रैक्शन मींस अगर ये डिमांड फुलफिल ना की जाए फॉर 2 to 3 days तक, अगर ये डिमांड फुलफिल ना की जाए तो देयर विल बी द पेन विल स्टार्ट इन द स्टमक और उसको हम हंगर पैंस कहते हैं। हंगर
गैस्ट्रिन का मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि ये गैस्ट्रिक जूसेस की सेक्रेशन करता है. इसके अलावा गैस्ट्रिन ऑल्सो इन्वॉल्व इन कंट्रोलिंग मोटिलिटी ऑफ द स्टमक. ये स्टमक की मोटिलिटी को भी कंट्रोल करता है एंड इट इज मेनली रिस्पॉन्सिबल फॉर स्टमक एम्पटाइन. ये वो हॉर्मोन है जो कि स्टमक की एम्पटाइन को मेक श्योर करेगा स्टमक एम्पटी हो. इट मीन्स इट विल एक्ट एंटागोनिस्टिक टू हॉर्मोन्स विच आर प्रेजेंट इन इंटेस्टाइन. ये स्टमक की एम्पटाइन को मेक श्योर करेगा और ये स्टमक को एम्पटाइन करवाएगा. So these are all about functions, motility and secretion of stomach, and all these topics are covered. Hopefully you have got that concept. Thank you so much.